या भिखारी दौड़कर आकर इस लड़की का टिफिन बॉक्स चुरा लोकर भग जाता और वह लड़की इसका पीछा करते हुए चले जाती। तभी इस भिखारी ने अपने पापा कम करते हुए ऑफिस पर जाकर टिफिन बॉक्स देयर आर यू होता कभी वॉचमैन में अरे बेटा मैं कैसे समझाऊं ना आपको, आपके पापा गुजर चुके हैं बोलकर तभी भिखारी ने रोता हुआ चले जाकर एक जगह रुकता है। तभी इस लड़की ने आकर उस वॉचमैन से इस भिखारी के बारे में पूछती है। तभी वॉचमैन ने अरे बेटा इसके पापा गुजर चुपकर 4 साल हो गए हैं, तब से यह लड़का ऐसा हो गया है बोलकर बुलाता। तभी इस लड़की ने कुछ भिखारी के साथ जो करने वाली है यू से देखकर आप लोगों के भी रोंगटे खड़े हो जाए। लेकिन उस पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना, कमेंट में आपका प्यारा सा नाम लिख देना। लास्ट में इस लड़की ने भिखारी को अपने घर में विचार करो देखभाल करती है।